इमेजिन कीजिए, आपका घर 10 मिनट तक कांपती रहे और आपको पता नहीं चल रहा है कि क्या हो रहा है, तो आप उस वक्त क्या करेंगे? ऐसा ही एक भयंकर मंजर था उस दिन दोपहर में 10 मिनट तक चलती हुई 9.5 मैग्नीट्यूड का वो भूकंप चिली के वल्दिवियस के साथ साथ आसपास के कई शहर को तबाह कर दिया, जिसके कारण 25 मीटर ऊंची सुनामी आई जो चिली से शुरू होकर जापान तक मौत का लहर ले गया, जिसमें हजारों की तादाद में इंसानों की जानें गई। प्रकृति की ऐसी डरावना चेहरा लोगों ने कभी नहीं देखा होगा। मैं बात कर रहा हूँ 22 में 1960 का वो वल्दिविया अर्थक्वेक, जो हिस्ट्री का सबसे बड़ा और भयानक भूकंप माना जाता है।